الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال بينما أنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد إذ قال انظر أرفع رجل في المسجد في عينيك فنظرت فإذا رجل في حلة جالس يحدث قوما فقلت هذا قال انظر أوضع رجل في المسجد في عينيك قال فنظرت فإذا رويجل مسكين في ثوب له خلق قلت هذا قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا خير عند الله يوم القيامة من قرار الأرض مثل هذا رواه ابن حبان. ایک صحیح حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے جسے امام ابن حبان رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں، امام احمد رحمہ اللہ نے اپنی مسند میں، اور بہت سارے محدثین نے اپنی کتب میں روایت کی، اور حدیث صحیح ہے، مسلم کی شرط پر صحیح ہے. ترجمہ: صحابی رسول ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ ایک دفعہ میں مسجد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے سوال کیا، پوچھا، کہا کہ اے ابو ذر، اس مسجد میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ذرا ان کو دیکھو، ایک نگاہ ڈالو، اور یہ بتاؤ کہ اس مسجد میں سب سے بڑا آدمی کون ہے، آپ کو سب سے بڑا آدمی کون دکھ رہا ہے، اس مسجد میں بیٹھے ہوئے لوگوں میں سب سے بڑا آدمی کون ہے جو آپ کی نگاہ میں بڑا لگ رہا ہو. صحابی ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا تو ایک آدمی دکھائی دیا جو اچھے لباس میں، اچھے کپڑوں میں بیٹھا ہوا تھا اور کچھ لوگوں کو لے کر گفتگو کر رہا تھا. اس کے کپڑے اچھے تھے، مسجد کے کنارے ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا اور دو تین لوگ اس سے بات کر رہے تھے. تو کہتے ہیں کہ میں نے کہا یہ آدمی ان بیٹھے ہوئے لوگوں میں سب سے بڑا آدمی لگ رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا دوبارہ دیکھو، مسجد میں دوبارہ دیکھو اور یہ بتاؤ کہ اس مسجد میں بیٹھے ہوئے لوگوں میں سب سے چھوٹا آدمی کون ہے، سب سے کم تر آدمی کون ہے. صحابی کہتے ہیں کہ میں نے دوبارہ دیکھا مسجد میں تو ایک آدمی دکھائی دیا، مسکین آدمی، پھٹے پرانے کپڑوں میں بیٹھا ہوا تھا، ایک الگ تھلگ ایک مسکین آدمی پھٹے پرانے کپڑوں میں بیٹھا ہوا تھا. ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے نبی، یہ شخص اس مسجد میں موجود لوگوں میں سب سے چھوٹا آدمی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا کہ یہ جس کو تم چھوٹا کہہ رہے ہو، یہ اللہ رب العالمین کی نظر میں قیامت کے دن سب سے بہتر ہوگا، بلکہ یہ جس کو تم بڑا کہہ رہے ہو، اس بڑے آدمی جیسے لوگوں سے پوری دنیا بھر جائے، قرار الارض، یہ روئے زمین بھر جائے ایسے لوگوں سے، یعنی پوری زمین پر صرف ایسے آدمی ہو جس کو تم بڑا کہہ رہے ہو، وہ ایک طرف کر دو ان آدمیوں کو اور ایک طرف اس چھوٹے آدمی کو رکھ دو، تو اس کا پلڑا بھاری ہے ان سب اللہ کی نظر میں قیامت کے دن. یہ صحیح ابن حبان کی حدیث ہے. یہ حدیث میں نے آپ کے سامنے اس لیے پڑھی ہے کیونکہ کل کے درس میں میں نے یہ کہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دولت کے حساب سے اور شکل و صورت کے حساب سے جو بڑا آدمی ہو اسے نہ دیکھو بلکہ اپنے سے چھوٹے آدمی کو دیکھو. تو اس سے کسی کے سمجھ میں یہ نہیں آنا چاہیے کہ جو آدمی دولت میں بڑا ہے اور شکل و صورت میں بڑا ہے وہی سب سے اچھا آدمی ہے، وہی حقیقت میں بھی سب سے بڑا ہے. یہ دنیاوی اعتبار سے ضابطہ بتایا گیا ہے کہ دنیاوی اعتبار سے جو بڑا دکھ رہا ہے دولت میں، شکل و صورت میں، اس سے کمتر کو دیکھنا چاہیے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دنیاوی اعتبار سے اگر کوئی دولت میں بڑا ہے، شکل و صورت میں بڑا ہے، تو اللہ کی نظر میں قیامت کے دن بھی وہ بڑا ہو، یہ ضروری نہیں ہے. اور اس کی وضاحت یہ حدیث کر رہی ہے جسے میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ دیکھو مسجد میں کون سب سے بڑا آدمی ہے، تو کس کو کہا گیا سب سے بڑا آدمی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو خود ایک بہت بڑے متقی پرہیزگار صحابی تھے اور انہیں بھی اچھے برے کی اچھی طرح سے پہچان تھی، انہوں نے ایک ایسے آدمی کو سب سے بڑا کہا جو
अच्छे लिबास में था, अच्छा दिख रहा था और दो तीन लोगों को लेके बात कर रहा था। ये आमतौर से बड़े लोगों की निशानी होती है, हा? कि वो जहां बैठ जाते हैं, जहां मीटिंग हो जाती है, जहां खड़े हो जाते हैं वहां तीन चार आदमी खड़े हो जाते हैं। ये उनकी एक निशानी होती है कि उनके साथ हर कोई बैठना पसंद करता है, उनके साथ बातें करना पसंद करता है, उनके साथ मीटिंग करना पसंद करता है। लेकिन जो बेचारा अच्छा नहीं दिखता है, दौलत में, कपड़ों में अच्छा नहीं, वो कहीं बैठ जाए तो उसके कोई किनारे बैठना नहीं चाहता, बल्कि बसा औकात तो ऐसा होता है कि पहले से कोई बैठा वहां पे तो उड़ के भाग जाता है कि बाजू में या कहां से आके बैठ गया। तो ये हालत होती है दुनियावी एतबार से जो बड़ा दिखता है उसके साथ ये रवैया होता है लोगों का, और दुनियावी एतबार से जो छोटा दिखता है उसके साथ लोगों का ये रवैया होता है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने ये वाज़े किया है कि ये जो ज़ाहिरी तौर पर हमको दिख रहा है, ज़रूरी नहीं है कि अल्लाह की नज़र में ऐसे ही हो, क़यामत के दिन ऐसा ही हो, क़यामत के दिन इसके उल्टा हो सकता है। यानी दुनिया में जो आदमी बहुत बड़ा दिख रहा है, चार पांच हवारियों मवारियों को लेके घूमता रहता है, क़यामत के दिन हो सकता है वो तन्हा हो, वो सबसे हकीर हो, सबसे बदतर हो, ये भी हो सकता है। और दुनियावी एतबार से जिसे हम बहुत ही छोटा समझ रहे हैं, मामूली समझ रहे हैं, जिसे कोई अहमियत नहीं दे रहे हैं, कोई हैसियत नहीं दे रहे, हो सकता है कि क़यामत के दिन बहुत बड़ा हो। बल्कि दुनियावी एतबार से हम दुनिया में बदलते हुए हालात देखते रहते हैं, जो कि क़यामत की निशानी है। हम बहुत सारे आज जो करोड़पति हैं, अरबपति हैं, अगर उनका बचपना देखें, माजी देखें, तो इनमें कई ऐसे मिल जाएंगे कि जब वो छोटे थे तो उनको पहनने के लिए पाँव में चप्पल नहीं थे, पहनने के लिए कपड़े नहीं थे, एक टाइम रोजी रोटी का बंदोबस्त मुश्किल से होता था। उस दौर में उनको वो भी देखता था, ये सबसे बेचारे फटीचर लोग हैं। लेकिन आगे चलकर वही लोग बहुत बड़े बड़े बिल्डर बन गए, बहुत बड़े बड़े अमीर बन गए, करोड़पति बन गए। ये दुनिया दिखाती है हमें ये बदलते हुए हालात कि कल क्या था और फिर आगे 10-20 साल के बाद वो कहाँ से कहाँ पहुँच गया। एक साहब को मैं जानता हूँ कि जब वो पैदा हुए तो उनके बारे में कहा जाता है कि जिस दिन उनकी वलादत हुई उस दिन उनके घर में खाने का बंदोबस्त नहीं था, उनकी माँ भूखी थी, बाहर से पड़ोसियों ने लाके खाने का बंदोबस्त किया। लेकिन जवान हुए, आगे बढ़े तो मतलब बहुत बेतहाशा अल्लाह ताला ने उनको दौलत दिया, इज्जत दिया, शोहरत दिया, सैकड़ों लोगों को तनख्वाह देने वाले, मतलब बहुत बड़ी इज्जत दिया अल्लाह ताला ने। तो ये दुनिया में हम देखते हैं कि एक आदमी छोटा होता है और आगे चलकर कितना बड़ा हो जाता है कि आदमी सोच भी नहीं सकता कि वो था जिसके बारे में हम ऐसा देख रहे थे। तो ये तो दुनिया के बदलते हुए हालात थे, अब यहाँ फैसला भी नहीं कर सकते वो पुराने उसके हालात अच्छे थे कि जो नए हालात हैं उसमें वो अच्छा है, किस में वो अच्छा था, बचपन में अच्छा था कि जो बड़ा हो गया तब अच्छा, हमें कुछ नहीं मालूम। लेकिन ऐसे ही हालात बदलेंगे मरने के बाद भी, कि इस दुनिया में हम जिन्हें बहुत बड़ा देख रहे हैं हो सकता है कि वो मरने के बाद क़यामत के दिन महशर में सबसे बदतर हालत में दिखाई दें। हो सकता है कि दुनिया में हम जिन्हें सबसे छोटा समझ रहे हैं, जिनके साथ बैठना पसंद नहीं करते, बात करना पसंद नहीं करते, वो क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए में हों, अल्लाह के पास करीब हों, फरिश्तों के करीब हों, अंबिया के करीब हों, यह भी हो सकता है। असल में होता यह है कि हमारी जो कमियां हैं, बुराइयां हैं, हमारी जो अयूब है, उन पर पर्दा डाल देती है कभी हमारी दौलत, कभी हमारी ताकत, कभी हमारी शोहरत, कभी हमारी शक्ल सूरत। ये जो ज़ाहिरी तौर पर हमें नेमतें मिलती हैं, दौलत की, शक्ल सूरत की, ताकत की, ये चीज़ें मिलकर हमारी अयूब पर, हमारी कमियों पर पर्दा डाल देती हैं, हमें दिखता नहीं है हमारा असली, ऐसे लोगों का असली चेहरा। लेकिन क़यामत के दिन ये पर्दा अल्लाह ताला उतार देगा, दौलत का, ताकत का, सब उतार देगा, और जो हमारी असली हालत है, यानी असल जिस मकाम के हम मुस्तहिक हैं, उस मकाम पर अल्लाह ताला लाके खड़ा कर देगा। तो कहने का मतलब ये है कि इसे पहले वाली हदीस में जो ये कहा गया था कि बड़े लोगों को देखो तो छोटों को देखो, तो उससे ये गलत फहमी नहीं होनी चाहिए कि वाकई मानों में यही लोग दुनिया में भी बड़े हैं, आखिरत में भी बड़े हैं। अगर दुनिया में इन लोगों ने अच्छे काम किया तो यहाँ भी बड़े हैं, आखिरत में भी बड़े हैं। अल्लाह ताला दुनिया में भी इज्जत देगा, दौलत देगा, और मरने के बाद इससे भी ज़्यादा देगा, जिसका वो सोच नहीं सकते। लेकिन अगर उन्होंने अपनी दौलत का, अपने पैसों का गलत फ़ायदा उठाया, उसका सही इस्तेमाल नहीं किया, लोगों के हकूक़ का ख्याल नहीं किया, अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल किया, मजलूमों को जो है गरीबों पर जुल्म किया, उसका सही इस्तेमाल नहीं किया, तो नतीजा होगा कि आखिरत में उनका ये मकाम बाकी नहीं रहेगा, अल्लाह ताला छीन लेगा, बल्कि बदतर हालत में पहुंचा देगा। तो इसलिए ये चीज़ भी हमें नज़र में रखनी चाहिए कि अल्लाह की नज़र में ये ज़ाहिरी चीज़ें देख कर छोटे बड़े का फ़ैसला नहीं होता है। इन अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कि अल्लाह की नज़र में सबसे
बुजुर्ग और इज्जतदार वो है, इन अकरमकुम इंदल्लाह, अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा इज्जतदार वो है जो सबसे ज़्यादा तकवे वाला है। तो तकवा यहाँ पे होता है, तकवा दिलों का मामला है, जो अल्लाह बेहतर जानता है कि हम किस नीयत से नमाज पढ़ते हैं, किस नीयत से रोज़े रखते हैं, किस नीयत से सदका खैरात करते हैं, ये सारा मामला अल्लाह ताला जानता है। और अल्लाह ताला क़यामत के दिन हमारे दिलों की, हमारी नीयतों के अतबार से, हमारे दिलों के अतबार से हमारे बारे में फ़ैसला करेगा। वहाँ खुल कर नतीजा सामने आएगा कौन कितनी कितना बड़ा इज्जतदार है, किसको अल्लाह ताला कितनी इज्जत देगा। ये चंद बातें थी जो इस हदीस के हवाले से मैंने आपके सामने रखी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें दुनिया में जब तक ज़िंदा रखे, इज़्ज़तदार बना के ज़िंदा रखे, किताब व सुन्नत पर अमल करने वाला बनाए, और जो मौत दे तो मौत के बाद भी अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अच्छे लोगों के साथ उठाए, अच्छे लोगों के साथ रखे। आमीन या रब्बुल आलमीन। وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ